Okay, so last time we were discussing units. Now we last is the unit of pressure. So the four units of pressure: Newton per meter square, that is called Pascal; Dyne per centimeter square; bar, one atmosphere; and one torque. Now one two more are left. Just see. Let's say. Energy. Yes, what is the SI unit of energy? Yes, SI unit of energy and CJS. Erg. Joule and erg. Joule and erg. That is joule and erg. And what is the relation between them? One joule, how many erg? One joule, how many erg? 10^7 erg. 10^7. 1 joule is equal to 10^7 erg. Remember this one, okay? Okay. Now, what are the other units of energy? Other units are what is the relation between one is calories. What is the relation between calorie and joule? Relation between calorie and joule. 1 calorie is how many joules? 1 calorie is, have you heard this? 4.183. Or approximately you can take 4.2 joule. Have you heard calorie? Yes, sir. 1 calorie is amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water from 14.5 degrees Celsius to 15.5 degrees Celsius. I'm repeating, 1 calorie is defined as amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water from 14.5 to 15.5 degrees Celsius. Then, kilowatt hour, 1 kilowatt hour. Ye toh sabne padha hoga, 1 kilowatt hour. How many joules? 3.6 into 10^6 joule, na? Kilowatt, kilowatt मालूम है ना कैसे निकालते थे? किलो मतलब 1000 और 1 hour कितने होते? 3600 seconds. उनको मल्टीप्लाई कर देते हैं. जैसी किलोवाट का मतलब क्या होता है? किलो मतलब 10^3 और हाँ वैट. और आवर कितना था? जस्ट 1 hour इज 3600 सेकेंड्स. इज इट क्लियर? सो इट बिकम 3.6 इनटू 10^6 वैट इनटू सेकेंड एंड दैट इज कॉल्ड जूल. 3.6 इनटू 10^6 जूल. 1 किलोवाट आवर इज 3.6 × 10^6 जूल. वन मोर थिंग, देयर इज वन मोर यूनिट, ब्रिटिश थर्मल यूनिट, BTU. वन British thermal unit, British thermal unit. ये basically machines वगैरह में use होता है, motor या machines होता है, thermal unit. इसको बोलते हैं BTU. One BTU होता है 252 calorie near about, 252 calorie. Okay. And the last one is very important. Last one is very important. Smallest unit of energy, that is called electron volt. Electron volt. इसके name के आगे volt लगता है. Don't think it's a potential. Basically, it's an energy. It's a smallest unit of energy. Smallest unit of energy. सबसे छोटा energy का unit होता है. That is called electron volt. Is it clear? Electron volt. E small होता है और V capital होता है. तो one electron volt how many joules? One electron volt is equal to, yes Shivraj, one electron volt is equal to 1.6 × 10^-19 joule. This is very important for modern physics. पूरे modern physics में और chemistry में जब atomic structure पढ़ेंगे ना, तो you have to use electron volt. This is very important. Remember this one. You learn it by heart.
जब एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ेंगे केमिस्ट्री में और फिजिक्स में, जब एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ेंगे तो वहां पर इसका यूज होगा. ओके नाउ हैव यू अंडरस्टूड एनर्जी जूल अर्थ देन व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन कैलोरी एंड जूल व्हाट इज किलोवाट आवर ब्रिटिश थर्मल यूनिट एंड द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ एनर्जी दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रॉन वोल्ट. मैं रिपीट कर रहा हूँ, इसके नाम के आगे वोल्ट लगता है बट डोंट थिंक इट्स अ पोटेंशियल, इट्स एन एनर्जी, एनर्जी है. ठीक है ओके. एंड द लास्ट यूनिट इज लेफ्ट जो हम डिस्कस कर रहे हैं. यस कैन यू जस्ट रिपीट, कुछ समझ में नहीं आ रहा है वो लास्ट वन. लास्ट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, हमने एक यूनिट बताया, हमने यूनिट डिस्कस कर रहे हैं ना. इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज अ यूनिट, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ एनर्जी, वो एनर्जी का सबसे छोटा यूनिट होता है. स्मॉल होता है, वी कैपिटल होता है, दैट इज द इलेक्ट्रॉन वोल्ट. तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हाउ मेनी जूल्स? वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल टू 1.6 इंटू 10^-16 - 19 जूल. गॉट इट? पता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कैसे कन्वर्ट करोगे? बाय मल्टीप्लाइंग 1.6 10^-19. नाउ पावर. Now, okay, now, electron volt samajh mein aaya? Yes, sir. Okay, power. Power ke unit kya hota hai? Yes? Power at. SI use karte hai, yes. Joule per second, that is called, that is joule upon second. And that is called watt. Somebody is asking something. Yeah. Okay. That is called watt. 1 kilowatt. 1 kilowatt is 10^3 watt. Okay. 1 kilowatt. Then 1 megawatt. Yes, Yuvraj. N is 7 watt and the last one is 1 horsepower. 1 horsepower malum hai kisi ko? HP. 1 horsepower how many watt? 746 volt. 46 sir. Yes. Haan boliye. Sir, horsepower machine mein use karte hai na? Haan, jab motor khareedne jate hai, pump khareedne jate hai na, motor pump khareedne jate hai, to wahan horsepower ki baat hoti hai. 1 horsepower kar de do, 2 horsepower kar de do. तो वो जो मोटर खरीदने जाते हैं ना, पंप समझते हैं ना, वाटर पंप, तो वहां पे के लिए हॉर्स पावर यूज करते हैं. या फिर जो जो गाड़ी का इंजन होता है ना, जो व्हीकल जो होता है, कार का इंजन या ट्रक का इंजन, उसका इंजन हॉर्स पावर में बात करते हैं. हॉर्स पावर में उसकी पावर को एक्सप्रेस किया जाता है. क्लियर? ओके सर. 1 GW मींस गीगा, के फॉर किलो डाउनलोड करते हैं तो देखते नहीं किलो वाइट में, किलो वाइट में है कि मेगा वाइट में है कि गीगा वाइट में है. तो सर 1 GW इज इक्वल टू 10^9 वोल्ट ना? ओह 10^9, यस 10^9 होगा ये. गीगा, गीगा यस 10^9. ठीक है 10^ यस यस 10^9 सर. Yes. Sir, can you please repeat power? Which one? Power, sir, power. हाँ, power. Power की unit होती है. Power का formula मालूम है आपको क्या होता है? Power is energy upon time. Energy upon time. Upon time, that is called power. ये होता है पावर का फॉर्मूला. ठीक है तो एनर्जी क्या होगा? जूल. एनर्जी का यूनिट क्या होगा? जूल. और टाइम का सेकंड, जूल पर सेकंड. जूल पर सेकंड को हम लोग वैट बोलते हैं. इज इट क्लियर? वैट बोलते हैं, WAT वैट. सो जब न्यूमेरिकल्स आते हैं तो आपको समटाइम वो किलो वैट बोलेगा. के पॉल किलो, किलो का मतलब होता है 10^3, मेगा 10^6, गीगा 10^9. ये लास्ट वन इज वेरी इंपॉर्टेंट जो न्यूमेरिकल्स में यूज करेंगे. हॉर्स पावर, 1 हॉर्स पावर होता है 746 वाट.
ओके वैट नहीं वैट बोलना बेटा, जूल पर सेकंड नहीं बोलते, वो तो मालूम होना चाहिए कि एनर्जी अपॉन टाइम होता है, जूल अपॉन जूल पर सेकंड को हम लोग वैट बोलते हैं। ओके एवरीबॉडी गॉट इट नाउ? यस सर। यस सर। अच्छा ठीक है। यस सर। ओके एवरीबॉडी कॉपी इट, सो आई एम मूविंग टू नेक्स्ट सब टॉपिक। सर प्लीज सर। हां completed now? Yes, completed. Yes, somebody is asking. Okay, go on. Now I'm scrolling down. No problem, na? Anyone? Okay. See, next topic is dimension. Let me just okay. Dimension. Now dimensions क्या होता है, let me explain you first. I am explaining with the help of example. मैं example के through explain करता हूँ, ठीक है? अच्छा, I am taking derived quantity. Derived मतलब it depends on fundamental. Derived quantity. Derived quantity is let's say velocity. What is the formula for velocity? Velocity is displacement upon time. Displacement upon time. Now, what is the unit? Meter per second. You can write like this way: meter second minus one. It means velocity is derived quantity here. We have already discussed seven fundamental. Just see here, I am scrolling up. Seven fundamental. Just see, seven fundamentals. किधर गए? हाँ, ये हमारे seven fundamentals आ गए. So these are the base units or fundamental units. तो हमने इनको seven को unit दिया है. और दो angle भी दिए थे हमने. हाँ. और हमने किसी को unit नहीं दिया है. No. तो बाकी सब का unit ये जो seven है ना उसपे depend करेगा. Is it clear? So again, I am taking example. Just see, velocity पे वापस आते हैं, discuss कर रहे थे. तो velocity is a derived quantity. वो कितने fundamental पे depend करता है? वो दो fundamental पे depend करता है. See, वो depend करता है length and time. तो velocity एक derived quantity है जो दो fundamental पे depend करती है. वो length पे depend करती है और time पे depend करती है. Is it clear? Okay. So ये जो उसकी पावर आ रही है ना, this one one और minus one, इसको बोलते हैं हम लोग dimension. ये powers को हम लोग dimension बोलते हैं. और length और time ये क्या है? These are the fundamental. Fundamental units. Fundamental. Is it clear? So velocity एक derived quantity है. वो एक derived quantity है जो दो फंडामेंटल पे डिपेंड करती है, लेंथ और टाइम पे डिपेंड करती है. मैं बोलूं कि ये वेलोसिटी लेंथ और टाइम पे डिपेंड करती है, तो आप बोलेंगे हाँ वेलोसिटी जो है ना वो लेंथ पे डिपेंड करती है, उसकी पावर वन होती है, और टाइम पे डिपेंड करती है, उसकी पावर माइनस वन होती है. तो वन माइनस वन को हम लोग क्या बोलते हैं? ओके मैं एक और एग्जाम्पल ले लेता हूँ. लेट्स से फोर्स. फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन. So, mass का यूनिट क्या होता है बेटा? kg. और एक्सेलरेशन का यूनिट मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. तो मास होता है kg, एक्सेलरेशन होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. तो kg raised to power 1, मीटर raised to power 1, सेकेंड raised to power minus 2. So, force जो है ना वो तीन थ्री फंडामेंटल्स पे डिपेंड करता है. वो डिपेंड करता है मास पे,
वो डिपेंड करता है लेंथ पे और वो डिपेंड करता है टाइम पे. Somebody is asking something. I didn't get it, बेटा कैपिटल लिखना है क्या? मतलब I didn't get it. अच्छा चलो. So length mass. Okay. Now look here. So ये जो power है -1 or -2, they are called dimension. तो dimensions कुछ भी नहीं होती, powers होती. किसकी power होती? फंडामेंटल्स की. मास की पावर 1 है, लेंथ की पावर 1 है, टाइम की पावर -2 है. वो बाद में करेंगे बेटा, पार्थ रुक जाओ. वी विल डू लेटर ऑन. सो वेलोसिटी डिपेंड करती है 2 फंडामेंटल पे, फोर्स डिपेंड करता है 3 फंडामेंटल पे, मास, लेंथ, टाइम. तो जो पावर्स है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? डायमेंशन. यू गॉट व्हाट इज डायमेंशन एवरीबॉडी? डायमेंशन क्या होता है, समझ में आया ना? पावर्स. इसकी डेफिनेशन क्या बनेगा? डेफिनेशन बनेगा, राइट ऑन द डेफिनेशन. डायमेंशंस आर द पावर्स, राइट ऑन द डेफिनेशन. कॉपी ऑन दिस वन. डायमेंशन से कॉपी करो. डायमेंशंस आर द पावर्स, दे आर द पावर्स रेज टू फंडामेंटल, रेज टू फंडामेंटल. Dimensions are the power raised to fundamental to give the unit of derived quantity. To give the unit of derived quantity. Okay. So dimensions powers only. Sir, over. Okay. No. Sir, wait. Done, sir. Okay. Now, listen properly. So we have to make a new symbol. Just see. So mass के लिए हम लोग क्या करेंगे ना? Mass के लिए use करेंगे M, capital M, square bracket में. Tradition. फिर length use, length के लिए हम लोग use करेंगे L. L use करेंगे. Mass के लिए M use करेंगे, length के लिए L. Time के लिए T, करंट के लिए आप लोग I यूज करेंगे फॉर करंट, और इन सम बुक्स A भी यूज किया जाता है, A फॉर एम्पियर, A फॉर एम्पियर, I फॉर करंट. करंट के लिए I यूज कर सकते हैं. ओके. टेम्परेचर, टेम्परेचर के लिए यू हैव टू यूज K. कुछ बुक्स में थीटा यूज करते हैं, ठीक है, डजंट मैटर, आप के यूज करोगे. और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए मोल यूज करो. मोल के लिए यस वेट, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस
उसके लिए यूज करेंगे एम ओ एल, ठीक है, रिमेम्बर। तो मास के लिए एम यूज करोगे और लेंथ के लिए एल यूज करोगे, टाइम के लिए डी यूज करोगे, करंट के लिए आई यूज करोगे, टेम्परेचर के लिए के, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए एम ओ एल यूज करेंगे, ठीक है। अच्छा रिमेंबर वन थिंग, एनी कॉन्स्टेंट और नंबर हैविंग नो डायमेंशन, ओके, कोई कांस्टेंट होगा, अगर कोई न्यूमेरिकल कांस्टेंट होगा, न्यूमेरिकल कांस्टेंट होगा कोई कांस्टेंट, अगर कोई कांस्टेंट है, लेट्स से एग्जांपल, लेट्स से टू वन बाय टू पाई, इज इट क्लियर, दे हैव नो डायमेंशन, इनका कोई डायमेंशन नहीं होता, दे हैव नो डायमेंशन, कांस्टेंट का कोई डायमेंशन नहीं होगा, नो नो डायमेंशन फॉर कॉन्स्टेंट, देयर इज नो डायमेंशन फॉर कॉन्स्टेंट, रिमेंबर कॉन्स्टेंट्स के लिए कोई डायमेंशन नहीं होता, नंबर न्यूमेरिकल कॉन्स्टेंट के लिए कोई डायमेंशन नहीं होता, नो दे आर डायमेंशनलेस। आई एम एक्सप्लेनिंग, वेट, ठीक है, पहले कॉपी कर लो। सर अभी हमने देखा था कि फोर्स का जो हमने निकाला मास इनटू एक्सेलरेशन, इसमें मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसमें जो स्क्वायर था वो माइनस टू हो गया क्योंकि वो नीचे से ऊपर गया, तो अगर वो स्क्वायर अगर ऊपर ही हो तो वो क्या होगा, मतलब टू ऐसा ही रहेगा, तो टू रहेगा, ऊपर रहेगा तो ऊपर वैसे ही रहेगा, अगर सपोज कर लो ऊपर सेकंड आ रहा है तो एस वन रहेगा, बस वन या टू रहेगा, व्हाटएवर इज द नंबर। ओके सर, अच्छा आई एम कमिंग टू दैट, एंड वेट अदिति, ये इसकी लिमिटेशन है बेटा, अदिति इट्स अ लिमिटेशन, ये लिमिटेशन है इसकी कि ये नंबर्स का डायमेंशन नहीं निकाल पाता, नंबर्स का कोई डायमेंशन, मैं आपको बता रहा हूं, देखो एक्चुअली डायमेंशन क्या चेक करता है, डायमेंशन ये चेक करता है कि उसकी पावर क्या है, बस वो इतना ही चेक करता कि फोर्स एक, जैसे मैं आपको ले रहा हूं, फोर्स एक डिराइव क्वांटिटी है, अगर मैं बोलूं जैसे जैसे अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि को फोर्स किस पे डिपेंड करता है तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे फोर्स तो सर मास पे डिपेंड करता है, लेंथ पे डिपेंड करता है और टाइम पे डिपेंड करता है, फिर मैं बोलूंगा कैसे डिपेंड करता है तो आप क्या बोलेंगे, मास की पावर वन, लेंथ की पावर वन और टाइम की पावर माइनस टू पे डिपेंड करता है, तो जो वन वन माइनस टू है ना, बस वही डायमेंशन, वो चेक करता है कि डिराइव क्वांटिटी फंडामेंटल पे कैसे डिपेंड करता है, बस और कुछ नहीं, ये कोई यूनिक नहीं है, नो, हो सकता है कि दो दो अलग अलग क्वांटिटी का सेम डायमेंशन हो सकता है, दे आर नॉट यूनिक, ये कोई यूनिक स्पेशल नहीं है, नो, बस वो चेक करता है कि वो कैसे डिपेंड करता है, दैट्स ऑल, कि डिराइव क्वांटिटी फंडामेंटल पे कैसे डिपेंड करता है, बस वो चेक करता है, दैट्स ऑल, ये इट इज नॉट यूनिक, डायमेंशन इज नॉट यूनिक, रिमेंबर डायमेंशन यूनिक नहीं होता है, नहीं समझा ना, यूनिक मतलब बहुत स्पेशल नहीं है डायमेंशन, इट्स नॉट यूनिक, ओके ओके आई एम कमिंग टू दैट, जस्ट वेट, हैव यू कॉपीड फर्स्ट ऑफ ऑल एवरीवन, यस सर, यस सर, यस सर, जस्ट आई एम कमिंग टू दैट वन, जस्ट हियर, लेट्स से आई एम टेक एग्जांपल, ओके, लेट्स से आई एम टेकिंग फर्स्ट एग्जांपल, लेट्स से एरिया, so area का formula क्या होगा, that is length into breadth into height, that is length, sorry length into breadth, length into breadth होता है, so length भी तुम्हारा length है, मैंने बोला length के लिए क्या देंगे, l देंगे ना, breadth भी तुम्हारा breadth है, length है basically, both are length, तो क्या बन जाएगा ये, l square, two बन जाएगा,
ठीक है अच्छा, लेकिन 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 तुम्हारे बोर्ड्स में ट्रेडिशन है, तुम्हारे बोर्ड्स में ट्रेडिशन है कि आपको टाइम और मास भी लिखना पड़ेगा। तो आप कहेंगे यार टाइम और मास तो आता ही नहीं है, तो आप क्या कर देना फिर उसको जीरो जीरो कर देना, इट्स अ ट्रेडिशन। ओके तो यू कैन राइट लाइक दिस वे एम जीरो एल टू टी जीरो। जीरो मतलब एनीथिंग रेज टू पावर जीरो इज व्हाट वन, एनीथिंग रेज टू पावर जीरो इज वन। तो इसका मतलब वो मास और टाइम पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ लेंथ पे डिपेंड करता है। एल टू यूनिट आपको मालूम है इसकी यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर। इज इट क्लियर? ओके आई कम नेक्स्ट वन यूनिट अगेन। ओके जस्ट सी यू, हम लोग डायमेंशन निकालना बता रहे हैं। ये तुम्हें ये सिंबल्स यूज करने बेटा। देखो मास की जगह एम यूज करोगे, लेंथ की जगह एल, टाइम के लिए टी, करंट के लिए आई, टेम्परेचर के लिए के, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए एम ओ एल मोल। ओके और मैंने ये भी बता दिया कि नंबर्स का कोई डायमेंशन नहीं होगा। गॉट इट? अब तुम्हें जितने भी फॉर्मुलेस हैं वो एम एल टी में एक्सप्रेस करने होंगे सब। एम मतलब मास, एल फॉर लेंथ, टी फॉर टाइम। तो मैंने एग्जांपल लिया, पहले बहुत इजी एग्जांपल लिया मैंने, एरिया। एरिया का यूनिट होता है मीटर स्क्वायर। एरिया का फॉर्मूला होता है लेंथ इनटू ब्रेथ। एक सिंपल फॉर्मूला ले ले रहे हैं, लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है अच्छा, तो लेंथ के लिए भी एल यूज करेंगे, ब्रेथ भी लेंथ होता है, दो बोथ आर लेंथ। तो दोनों के लिए कौन सा सिंपल दिया जाएगा, एल दिया जाएगा, एल फॉर लेंथ। तो दोनों को एल दे दिया तो क्या बन गया, एल टू बन गया। अच्छा ट्रेडिशन क्या है कि तुमको मास और टाइम भी लिखना जरूरी है। तो मास और टाइम तो यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं हो रहा है, तो जो इन्वॉल्व नहीं हो रहा उसको जीरो जीरो कर देंगे। इट्स अ वे ऑफ ट्रेडिशन टू राइट। ठीक है अदरवाइज आप L2 लिखेंगे तो भी करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बोर्ड्स में आप L2 मत लिखना, M0 L2 is 20 T0 लिखना। T for time, time पे डिपेंड नहीं करता है, मास पे डिपेंड नहीं करता है, वो लेंथ पे डिपेंड करता है। ओके नाउ जस्ट हियर सेकंड वन, लेट्स से आई एम टेकिंग सेकंड एग्जांपल, लेट्स से वॉल्यूम। वॉल्यूम इज मीटर क्यूब। यस वॉल्यूम क्या होगा, अगर मैं सिंपल फॉर्मूला ले लूं तो लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट, लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट इनटू हाइट। एंड आप चाहो लेंथ बोलो चाहे ब्रेथ बोलो चाहे हाइट बोलो, ऑल आर लेंथ, ऑल आर लेंथ। इट बिकम व्हाट, एल थ्री। सो यू कैन राइट एम जीरो एल थ्री टी जीरो। वेरी गुड, ठीक है टी जीरो। Okay, got it? I hope you understood these two examples. Now, other examples take them just here. Okay, I am taking other example. Density. Density ka unit kya hota hai? Kg per meter cube. Kg per meter cube. Okay, yes. So, density ka formula hota hai mass upon volume. Density is equal to mass upon volume. तो मास को क्या लेंगे हम लोग, एम। एम वॉल्यूम को क्या लेंगे, वॉल्यूम देखो पॉइंट एल थ्री ऊपर निकाला है ना, पॉइंट नंबर टू में निकाला एल थ्री, तो हो जाएगा एल थ्री। तो ये क्या आ जाएगा, एम एल माइनस थ्री। सो यू कैन राइट लाइक दिस वे, दैट इज एम L minus 3 T0. What it? Yes, sir. अच्छा आप साथ साथ लिखते जा रहे हैं ना, along with me, just try to write. आप yes, sir. समझते भी जा रहे हैं और लिखते भी जा रहे हैं. Okay? Now. अच्छा just see fourth one. Velocity meter per second. ठीक है meter per second. Velocity का formula होता है displacement upon time. Velocity is equal to displacement upon time. तो displacement क्या होगा, क्या लिखूं मैं, displacement is a length. Displacement is a length. तो मैं L लिखूंगा displacement की जगह और time की जगह T. So it become what?
L t minus one और अगर पूरा लिखने की कोशिश करेंगे तो m0 l1 t minus one हाँ t minus one ठीक है acceleration meter per second square acceleration is meter per second square okay so acceleration ka formula hota hai acceleration is equal to change in velocity upon change in time change in velocity upon change in time वेलोसिटी तो हमने पॉइंट नंबर फोर में निकाला है ना उसको हम यूज कर लेते हैं पॉइंट नंबर फोर वाला वेलोसिटी देखो वेलोसिटी बोलो चाहे चेंज इन वेलोसिटी बोलो एक ही बात है ना है तो वेलोसिटी वो तो हम लोग क्या करेंगे जो चेंज इन वेलोसिटी की जगह वेलोसिटी रख देंगे तो वेलोसिटी हमारा क्या है पॉइंट नंबर फोर में एल्टी माइनस वन और चेंज इन टाइम एंड टाइम बोथ आर द सेम थिंग चेंज इन टाइम एंड टाइम बोथ आर द सेम थिंग सो इट बिकम LT minus 2 LT minus 2 force होता है न्यूटन एंड न्यूटन इज व्हाट केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर सो फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन मास क्या होगा एम एक्सलेशन हम पॉइंट नंबर फाइव से ले लेते हैं ऊपर जो पॉइंट नंबर फाइव ये वाला पॉइंट नंबर फाइव से एक्सलेशन ले लेते हैं पॉइंट नंबर फाइव में एक्सलेशन क्या है एलटी माइनस टू मैंने एक्सलेशन पॉइंट नंबर फाइव से ले लिया ओके हाँ ठीक है ना तो एम एल टी माइनस टू ठीक है तो फॉर्मूला फॉर फोर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है यार ना MLT minus 2 Sir Yes Is it compulsory to write in bracket Yeah it's a tradition beta Okay acha bracket mein isliye bhi likhte hain na dekho do answer hai agar kisi teacher se puchoge teacher tumhe do answer dega pehla to ye bolega tradition hai aise likhte hain dusra answer ye hai na tumne dhyan nahi diya kya maine velocity aur change in velocity दोनों को मैंने चेंज इन वेलोसिटी की जगह वेलोसिटी रख दिया इसका मतलब वो सिर्फ वेलोसिटी देखेगा वो चेंज इन वेलोसिटी नहीं देखेगा मतलब वो बस चेक करता है कि वेलोसिटी किस पे डिपेंड करता है दैट्स ऑल वो यूनिक नहीं है कोई डायमेंशन इज नॉट अ यूनिक हो सकता है कि दो अलग अलग क्वांटिटीज का डायमेंशन सेम हो दो अलग अलग क्वांटिटीज का डायमेंशन सेम हो ऐसा हो सकता है या हो सकता है तीन चार क्वांटिटीज का डायमेंशन सेम हो इसलिए उसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते हैं ट्रेडिशन है बेसिकली उस तरह से ठीक है ओके नाउ दिस इज अ फोर्स देन सर जरा ऊपर लेंगे क्या ओके जस्ट एक्सेलरेशन अच्छा एक्सेलरेशन एक्सप्लेन कर रहे हैं एक्सेलरेशन क्या है बेटा चेंज इन वेलोसिटी अपॉन चेंज इन टाइम चेंज इन वेलोसिटी अपॉन चेंज इन टाइम तो टाइम को डी ले लेंगे बेटा और एक्सेलरेशन की जगह क्या लेंगे सॉरी वेलोसिटी जगह पॉइंट नंबर फोर में देखो वेलोसिटी क्या लिखा है पॉइंट नंबर फोर में एलटी माइनस वन एलटी माइनस वन रख दिया तो टी ऊपर चला जाएगा एलटी माइनस टू सर बस सर ऊपर लेंगे क्या और ऊपर सर सर हाँ बोलो कि अब तो स्टार्ट नहीं नहीं नीचे नीचे ऊपर का लिखने का है इधर का एरिया एरिया पहला पहला नीचे नीचे हाय
Sir. Yes. Can you show the numerical part about area? Yeah. Yes. Is it a rule to write the dimension of mass, length, and then time? Yes. Just ye thoda difference ho sakta hai beta. I'm just taking this one. In some books, M pehle likhte hain, MLT aise likhte hain. CBSE mein beta MLT likhte hain. ठीक है? और state board में लिखना हो ना, state board में I think वैसे ही लिखते हैं. State board में पहले एम लिखते हैं, फिर एम लिखते हैं, फिर टी लिखते हैं. दैट इज द ओनली डिफरेंस. होता वही है बेटा. एम एल टी लिखते हैं सीबीएसई में, और स्टेट बोर्ड में एल पहले लिखते हैं, एम और टी बाद में लिखते हैं. ओके सर. ओके, तो इट डजंट मैटर. याद रखो एल टू, बस एरिया एल टू होता है. नाउ कंप्लीटेड एवरीवन, कैन आई स्क्रॉल डाउन? यस सर. हाँ, तक कर लिया तुमने. डेंसिटी हो गया सबको? हाँ सर. वेलोसिटी? नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर, डेंसिटी नहीं हुआ. कंप्लीट करो फास्ट. राइट डाउन फास्ट, ट्राई टू राइट डाउन फास्ट. Velocity, acceleration हो गया सबका? Write down. Yes, sir. So we did up to force. Now force, then seven. Just wait, somebody is saying something. हाँ बेटा, टी स्क्वायर तो है ना, लेकिन टी स्क्वायर डिनोमिनेटर में है ना. मैंने एक्सलेशन का पहले फॉर्मूला लिखा है, चेंज इन वेलोसिटी अपॉन चेंज इन टाइम. वेलोसिटी का कितना था? वेलोसिटी पॉइंट नंबर 4 में क्या निकाला है? देखो पॉइंट नंबर 4 में वेलोसिटी क्या निकला है? एलटी माइनस 1 अपॉन टाइम. एक्सलेशन का फॉर्मूला होता है चेंज इन वेलोसिटी अपॉन चेंज इन टाइम. तो आ तो रहा है, टी माइनस 2 आता है उसमें. ठीक है, डिनोमिनेटर में, न्यूमरेटर में जाएगा तो माइनस 2 हो जाएगा. ओके, नाउ वर्क डन. वर्क वर्क और यू कैन से एनर्जी, बोथ आर सेम थिंग. वर्क इज इक्वल टू फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट. फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट. तो फोर्स क्या करते हैं, पॉइंट नंबर 6 से फोर्स ले ले क्या?
पॉइंट नंबर सिक्स में तो फोर्स निकाला है ना ऊपर देखो पॉइंट नंबर सिक्स में, तो फिर हम उसी से ले लेते हैं फोर्स। तो फोर्स की जगह क्या रखेंगे, एम एल टी माइनस टू। तो मैंने पॉइंट नंबर सिक्स, देखो ये पॉइंट नंबर सिक्स में फोर्स लिखा है ना, तो आई हैव टेकन फोर्स फ्रॉम देयर। और डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट इज लेंथ, तो क्या बन जाएगा एम एल टू टी माइनस टू, एम एल टू टी माइनस टू, रिमेंबर एम एल टू टी माइनस टू। तो पॉइंट नंबर सिक्स से आई हैव टेकन फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट इनटू लेंथ। अच्छा ये डायमेंशन रखा क्यों गया, क्या यूज किया है इसका, इसका बहुत ज्यादा यूज है आपको पता है, पूरे ले दो साल तक आप डायमेंशन सॉल्व करते रहोगे। क्यों ये इसलिए रखा गया, ये एक्सरसाइज इसलिए रखी गई ताकि सो दैट स्टूडेंट कैन लर्न ऑल द फॉर्मुलेस, अदरवाइज यू कैन नॉट डिराइव डायमेंशन। सो दिस एक्सरसाइज इंटेंशनली इन्वॉल्व किया गया इन योर सिलेबस so that all the students must know the formulas along with the units. Agar ye exercise, otherwise bina units of formulas formulas se you cannot derive dimension. Okay, now so acha force this remember force and energy both are very important, remember force and energy both are very important. Okay acha main abhi discuss kar raha tha dimension is not unique, to main discuss karke batata hu. Wait, agar suppose kar lo main काइनेटिक एनर्जी का लेता हूं, देन काइनेटिक एनर्जी, तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता, हाफ एम वी स्क्वायर। काइनेटिक एनर्जी इज हाफ इंटू मास इंटू वेलोसिटी स्क्वायर। अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि नंबर्स का कोई डायमेंशन नहीं होता है, तो हाफ का कोई डायमेंशन नहीं होगा, नो आपका कोई डायमेंशन नहीं होगा, आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग, हाफ एम वी स्क्वायर। तो मास का क्या होगा, एम, और वेलोसिटी का हमने क्या निकाला था, यस वेलोसिटी का क्या निकाला था हमने, ऊपर देखो ना, और बार बार मैं स्क्रॉल नहीं करूंगा, टेल मी वेलोसिटी का क्या निकाला था हमने, स्क्वायर कर लो, मेक इट स्क्वायर एल टू माइनस टी माइनस टू, तो क्या आ गया एम एल टू टी माइनस टू। आपने नोटिस किया क्या, ये वर्क और काइनेटिक एनर्जी दोनों का डायमेंशन सेम आ रहा है, व्हाई, जस्ट सी दे आर हैविंग द सेम डायमेंशन, व्हाई, बिकॉज बोथ आर एनर्जी ना, काइनेटिक एनर्जी भी एनर्जी है, वर्क डन भी एनर्जी, इसलिए डायमेंशन सेम आता है। तो तुमने देखा ना, वर्क डन और काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशन सेम आ रहा है, इसका मतलब डायमेंशन यूनिक नहीं होता है, नहीं, कोई भी एनर्जी हो सबका डायमेंशन सेम आएगा, एनी टाइप ऑफ एनर्जी डायमेंशन विल बी सेम। आर यू गेटिंग, वर्क डन निकाल लो तो भी देखो एम एल टू डी माइनस टू आ रहा है, काइनेटिक एनर्जी निकाल लो एंड अगेन यू आर गेटिंग द सेम डायमेंशन। अच्छा मैं पोटेंशियल एनर्जी निकालूंगा, अगेन यू विल गेट द सेम डायमेंशन, ठीक है मैं देख लेता हूँ पोटेंशियल एनर्जी निकाल के। पोटेंशियल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, एमजीएच, एमजीएच पोटेंशियल एनर्जी इज मास एमजीएच, मास इनटू एमजीएच, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एमजीएच इनटू हाइट, यही होता है ना, एमजीएच मास इनटू एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इनटू हाइट, यस। Where? Rohan, where? कहाँ बात कर रहे हो? काइनेटिक एनर्जी। स्क्वायर, स्क्वायर की बात कर रहे हो? Yes. नहीं बेटा, इंडाइसेस कर रहे हैं ना? देखो, इंडाइसेस कर रहे हैं रोहन। अगर ये t raise to minus one का स्क्वायर करोगे तो minus two हो जाएगा। टू मल्टीप्लाई होता है बेटा। It will multiply. कैसे होगा बेटा? ये बताओ। 10 raise to minus 2 का स्क्वायर करोगे तो क्या होगा? Minus 4, 10 raise to minus 3 का स्क्वायर करोगे तो क्या होगा? Minus 6 होगा ना? वो इंडाइसेस होता है ना, बट स्क्वायर थोड़ी ना होता है, इंडाइसेस होता है, इंडाइसेस समझते हो, वो पावर मल्टीप्लाई होता है,
इज इट क्लियर? पावर विल मल्टीप्लाई, गॉट इट? हाँ, तो गड़बड़ मत करना, पावर मल्टीप्लाई होता है। चलो इसका डायमेंशन निकालते हैं जरा। हाँ, एम जी एच, तो मास क्या होगा? एम एक्सेलरेशन एल टी माइनस टू। अच्छा, ऊपर वाला एक्सेलरेशन ले लिया होगा तुमने, हाइट का, हाइट तो लेंथ ले लिया होगा। यस सर। हाँ, सेम आ गया ना, एम एल टू टी माइनस टू, फिर से सेम आ गया। देखो एम एल टू टी माइनस टू, तुमने ध्यान दिया सबका डायमेंशन सेम आ रहा है, क्योंकि बिकॉज आप चाहे काइनेटिक एनर्जी लो, चाहे पोटेंशियल एनर्जी लो, चाहे काइनेटिक एनर्जी लो, ऑल आर, ऑल हैविंग द सेम डायमेंशन। व्हाई? बिकॉज ऑल आर एनर्जी। तो अब तुम आगे से ध्यान रखना, जितनी भी एनर्जी होती है ना, सबका डायमेंशन सेम होता है, ऑल एनर्जी इज हैविंग सेम डायमेंशन। और एक्सलेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमने क्या लिया, जो एक्सलेशन था ना उसका ही ले लिया, एक्सलेशन जो हमने किया था ना, टेक दैट वन ओनली। तो एक्सलेशन हो चाहे एक्सलेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, जो भी एक्सलेशन होगा सबका डायमेंशन सेम रहेगा। तो आई हैव टेकन डायमेंशन फॉर एक्सलेशन मास हाइट, यू विल गेट दिस वन, पोटेंशियल एनर्जी। ओके, देखो मैं आई एम रिपीटिंग, अगर फॉर्मुलेज याद नहीं होंगे आप डायमेंशन डिराइव नहीं कर पाओगे। तो एक्चुअली यू हैव टू लर्न बेसिकली ऑल द फॉर्मुलेज, देन यू कैन एबल टू डिराइव डायमेंशन। ओके, अब आप ट्राई करेंगे क्या? मैं कुछ फॉर्मुलेज लिखूं, कैन यू ट्राई? यस सर। अच्छा ठीक है, मैं मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है? मास इनटू वेलोसिटी। ट्राई दैट वन, मोमेंटम इज इक्वल टू मास इनटू वेलोसिटी। सर एम एल टी माइनस वन। मास ले लो, वेलोसिटी ले लो, हो जाएगा डायरेक्शन। ठीक है, देन प्रेशर, प्रेशर, अच्छा घबराना नहीं, प्रेशर भी पी से डिनोट करते हैं, मोमेंटम भी पी से डिनोट करते हैं, तो मीनिंग अलग अलग है, आपको मालूम है। प्रेशर इज फोर्स अपॉन एरिया, तो फोर्स का डायमेंशन ले लेना और एरिया का डायमेंशन। एल माइनस वन एम वन टी माइनस टू। फोर्स अपॉन एरिया, राइट? मैं दो तीन लिख रहा हूँ, ट्राई योर सेल्फ, फिर मैं कंप्लीट करता हूँ। देन टेक द पावर, मोमेंटम, प्रेशर, पावर, सबको पी से डिनोट करते हैं, लेकिन मीनिंग अलग होता है, ध्यान रखना। पावर इज एनर्जी अपॉन टाइम, ये वर्क अपॉन टाइम कर दो तो भी चलेगा, वर्क अपॉन टाइम, एनर्जी अपॉन वर्क, मतलब एनर्जी, एनर्जी अपॉन टाइम। ट्राई दीज थ्री फर्स्ट, डन सर। ओके, तो पहले का क्या आया? मास का एम आएगा, वेलोसिटी का एल टी माइनस वन माइनस वन, तो इट बिकम एम एल टी टी माइनस वन। फोर्स अपॉन एरिया, फोर्स होगा एम एल टी माइनस टू। ओह यस सॉरी, एम एल टी माइनस टू, राइट, एम एल टी माइनस टू। एरिया क्या था? L2 निकाला था ना, L2, इट बिकम एम एल माइनस वन टी माइनस टू। और पावर बहुत इंपॉर्टेंट है, पावर इज वर्क अपॉन टाइम, वर्क अपॉन टाइम, वर्क मतलब एनर्जी का क्या था? एनर्जी का था एम एल टू टी माइनस टू अपॉन टाइम, इट बिकम एम एल टी माइनस थ्री, एम एल टू टी माइनस थ्री ना, एम एल टू टी, सॉरी एम एल टू टी माइनस थ्री। ठीक है, ओके,
okay, everybody completed? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Now, charge. चार्ज का फॉर्मूला क्या था? चार्ज को, हाँ, चार्जेस, चार्ज को क्यू से डिनोट करते हैं. करंट का फॉर्मूला मालूम था ना, चार्ज अपॉन टाइम. करंट इज इक्वल टू चार्ज अपॉन टाइम. चार्ज इज इक्वल टू करंट इनटू टाइम. चार्ज इज इक्वल टू करंट इनटू टाइम. क्यू इज इक्वल टू आई टी. फॉर्मूला होता था क्यू इज इक्वल टू आई टी. रिमेंबर दिस फॉर्मूला, क्यू इज इक्वल टू आई टी. तो करंट का सिंबल हमने क्या रखा था? आई रखा था शायद. आई रखा था. और टाइम को डी रखा था. तो ये हो जाएगा आई टी इट. तो स्टूडेंट को याद रहता, चार्ज इज आई टी इट. सर यस, आप बोलिए. सर प्रेशर में एल माइनस टू है. एक सेकेंड रुको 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 रुको, कहाँ गया प्रेशर? हाँ, ओ एल माइनस टू कैसे होगा? ऊपर एल है, नीचे एल टू है, तो एल माइनस वन होगा ना. फोर्स को देखो, पहले ऊपर फोर्स लिखोगे ना, ठीक है बेटा? एम एल ऊपर, ऊपर एक एल है, नीचे दो एल है, तो क्या होगा? एक एल कैंसिल हो जाएगा और ऊपर जाएगा तो एल माइनस वन हो जाएगा ना. ठीक है, ओके. नाउ चार्ज. नाउ यस सर, चार्ज में आपने सिर्फ आई टी लिखा, एम और एल के लिखने की जरूरत नहीं है क्या? हाँ, वो बोर्ड्स में लिखोगे तुम. यस यू आर राइट, बोर्ड्स में तुम लिख सकते हो. बता, बोर्ड्स में लिखोगे एम जीरो एल जीरो आई टी, ऐसे लिखोगे. तो बोर्ड्स में अपने से सजा के लिख लेना. मैं तो बस सबको सिखा रहा था कैसे लिखा जाता है, ठीक है ना? ओके नाउ पावर. पावर बेटा होता है वर्क अपॉन टाइम. तो ऊपर देखो, वर्क का डायमेंशन क्या लिया था? वर्क का डायमेंशन क्या था? सी वर्क किधर गया? हाँ ये सेवन वन. वर्क का क्या आया था? एम एल टू डी माइनस टू ना. तो वर्क का डायमेंशन वहां पे ले लेंगे हम लोग. वर्क, तो पावर इज वर्क अपॉन टाइम. नीचे टी है तो ऊपर जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा ना, ठीक है बेटा? पावर इज वर्क अपॉन टाइम. नाउ देन 14, जैसे ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल. इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किसी को, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या पोटेंशियल डिफरेंस फॉर्मूला मालूम है किसी को? वर्क अपॉन चार्ज W अपॉन Q डिफरेंस, वर्क डन पर यूनिट चार्ज. हाँ यस, वर्क डन अपॉन चार्ज. तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज वर्क डन अपॉन चार्ज. वैसे वहां से भी निकाल सकते हो ना, टेंथ में वो भी फॉर्मूला पड़ा होगा ना, हीट का. हीट के तीन फॉर्मूले थे ना, वेट मैं लिख के बताता हूँ. हीट के तीन फॉर्मूले थे ना, वी आई टी. यहाँ से भी तो वी आई टी, यहाँ से निकाल सकते हो. यहाँ से निकाल सकते हो एच को, हीट एच तो हीट एनर्जी था ना, तो इसको एनर्जी ले लेंगे, एनर्जी ले लेंगे, वहां से भी मिल जाएगा वी आई टी. कौन सा फॉर्मूला यूज करे? वर्क अपॉन चार्ज की एच इज इक्वल वी आई टी. वर्क अपॉन चार्ज, वर्क अपॉन चार्ज यूज कर लेते. चलो वर्क अपॉन चार्ज, वर्क पर यूनिट चार्ज, ठीक है ओके. सो वर्क क्या, वर्क का ले लो, चार्ज का ले लो, अपने से निकाल लो. चार्ज तो ऊपर लिखा है 13 नंबर में. वर्क पॉइंट नंबर 7 से ले लेना. देखो पोटेंशियल का क्या डायमेंशन आता है? एम एल टू टी माइनस थ्री आई माइनस वन. वर्क क्या आया? एम एल टू टी माइनस टू. और चार्ज का क्या था? आई टी इट. आई टी एम एल टू आई टी माइनस वन. अच्छा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो गया. देन अपने से करो. यस सर, हम लोग V इज इक्वल टू आई आर का फॉर्मूला नहीं ले सकते? कौन सा बेटा? V इज इक्वल टू आई आर, लेकिन R नहीं मालूम ना. यू आर राइट, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला नहीं मालूम. वी इक्वल आई आर, अब लोग यूज कर लो. चलो ठीक है, रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं. चलो रेजिस्टेंस नाउ अप्लाई द फॉर्मूला वी इक्वल आई आर. अप्लाई ओम्स लॉ.
V is equal to I R. तो R क्या हो जाएगा? V upon I. V upon I. हाँ, वो ये use कर लो, तो R मिल जाएगा. V ऊपर से ले लो ना, point number 14 से V ले लो और I इधर मिल जाएगा, resistance मिल जाएगा. V upon I. M L 2 T minus 3 I minus 2. I minus 2. अच्छा ये कितना आया? V को तो M L 2 T minus 3 I minus 1 upon I. So it become M L 2 T minus 3 I minus 1 minus 1 I minus 2 होगा. I minus resistance. तो आपने V is equal to I R इसलिए नहीं लगा सकते थे ना, resistance का नहीं मालूम था. ओके सर. ओके इसलिए नहीं कर सकते, अदरवाइज आपको मालूम होता दी होगा ना अप्लाई. अच्छा रेजिस्टेंस हो गया, आप क्या निकाल सकते हैं? रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी. हाँ रेजिस्टिविटी का निकाल सकते हैं. यस वी गुड, रेजिस्टिविटी का निकाल लेते हैं. बट वेट, रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला लेकिन आपको मालूम होना चाहिए. रेजिस्टिविटी टेंथ में किया होगा, रेजिस्टिविटी को रो से डिनोट करते थे ना, रेसिस्टिविटी को रो से कर देते. तो फॉर्मूला क्या था? आर इज इक्वल टू रो एल अपॉन ए ना, तो रो इज इक्वल टू आर ए बाय एल. तो एक काम करो, रेसिस्टेंस ऊपर से ले लो, एरिया का रख दो और लेंथ का रख दो, रेसिस्टिविटी मिल जाएगा. रेसिस्टेंस ले लो पॉइंट नंबर ये 15 से और फिर एरिया और लेंथ. आर का तो ऊपर से कॉपी कर लेते हैं, पॉइंट नंबर 15 से एम एल टू टी माइनस थ्री आई माइनस टू. ये तो हो गया रेसिस्टेंस का. एरिया का ले लेंगे एल टू और लेंथ का ले लेंगे एल. इट बिकम एम एल टी माइनस थ्री आई माइनस टू. नहीं एम एल थ्री ML3 T minus 3 I minus 2. I minus 2. सर वो नीचे 2 है ना, इसलिए वो नीचे कहाँ 2 है? नीचे तो एक ही L है. नीचे 2 किधर है बेटा? L है ना, बस एक L कैंसिल हो जाएगा ना. हाँ तो 3L बचेंगे, L3 हो जाएगा ना. अच्छा अच्छा लिसन स्टूडेंट्स, जस्ट हियर, आपने बहुत सारे फॉर्मुलेज नहीं किए हैं, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, मैं आपको फॉर्मुले की लिस्ट दूंगा, उससे आप क्या करेंगे, डायमेंशन डिराइव करेंगे. आप कहेंगे हमने तो पढ़ा नहीं है, तो क्या हुआ, पढ़ा नहीं है तो फॉर्मुले दे रहा हूं ना तुमको. तो डोंट थिंक कि हमने फॉर्मुला नहीं पढ़ाया तो हम डायमेंशन डिराइव नहीं करेंगे. नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. मैं आपको फॉर्मुला दूंगा, फॉर्मुला आप 12th में पढ़ेंगे, लेकिन डायमेंशन आपको अभी पढ़ना पड़ेगा. फॉर्मुला यू स्टडिंग क्लास 12th या क्लास 11th में बाद में पढ़ोगे, लेकिन आपको फॉर्मूला, उसका फॉर्मूला डायमेंशन आपको डिराइव करना मालूम होना चाहिए उसको. इज इट क्लियर? सो आई एम गिविंग यू सम फॉर्मूले, यू डिराइव इट. हां ठीक है, ओके. नाउ कुछ और फॉर्मूलास लेते हैं. जस्ट हियर, आपने किया नहीं है, डोंट वरी अबाउट इट. एफ इज इक्वल टू बी आई एल. हां मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड आप बेटा क्लास 12 में पढ़ेंगे. हाँ बी, उसको बी से डिनोट करते हैं. आप लोगों को नहीं मालूम होगा, मैं आप बता रहा हूं, मैग्नेटिक फील्ड को कैपिटल लेटर बी से डिनोट करते हैं. बी इज अ सिंबल फॉर मैग्नेटिक फील्ड. ओके नाउ देन मैग्नेटिक फील्ड का कोई फॉर्मूला आप लोगों ने तो नहीं पढ़ा होगा, फिर भी मैं आपको. यस इट वाज इन 10th. It was in 10th. What the formula? Can you tell me? Sir, मतलब हमारे portion में नहीं था, but 10th के textbook में जरूर था.
एन के टेक्सटबुक में था ना वो मैग्नेटिक इफेक्ट और इलेक्ट्रिक करंट था व्हेन अ करंट इज अलाउड टू पास थ्रू अ वायर मैग्नेटिक फील्ड फिर आपने डीसी मोटर एसी जनरेटर ये सब पढ़ा होगा हां पढ़ा था ठीक है कोई बात नहीं चलो सर एफ इज इक्वल टू बी आई एल साइन थीटा ये कहां पढ़ा तुमने सर वो एक्स्ट्रा इसमें पढ़ा था बी आई एल साइन थीटा होता है एक्चुअली फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल होता है बेटा याद है आपने फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल किया होगा दिस इज फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल ठीक है ना तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या था दिस इज अ फोर्स दिस इज मैग्नेटिक फील्ड दिस इज करंट ठीक है इसको बोलते हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल ठीक है एफ क्या होता है फोर्स बी फॉर मैग्नेटिक फील्ड आई फॉर करंट एल होता है लेंथ बेटा लेंथ ऑफ ए कंडक्टर तो एफ फॉर फोर्स बी फॉर मैग्नेटिक फील्ड बी फॉर मैग्नेटिक फील्ड ये मैग्नेटिक फील्ड होता है और ये होता है करंट दिस इज करंट और एल होता है लेंथ ऑफ ए कंडक्टर एल होता है लेंथ ऑफ वायर लेंथ ऑफ कंडक्टर मतलब वायर ओके ओके ना तो मैग्नेटिक फील्ड का डायमेंशन मिल जाएगा ना एफ इज इक्वल बी मैग्नेटिक फील्ड का डायमेंशन क्या मिलेगा एफ अपॉन आई एल साइन अच्छा एंगल का कोई डायमेंशन नहीं होता मैं बताता हूँ क्यों अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा एंगल का कोई डायमेंशन नहीं होता बेटा तो साइन थीटा को ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का कोई डायमेंशन नहीं होता नो तो इसको हटा दो क्या रह जाएगा सिर्फ फोर्स करंट लेंथ एक काम करो सिर्फ फोर्स रखो करंट रखो लेंथ रखो इसको रखने की जरूरत नहीं लिमिट मैं आपको बताता हूँ व्हाई फोर्स करंट लेंथ देन गेट द डायमेंशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड फोर्स करंट लेंथ मैग्नेटिक फील्ड का डायमेंशन मिल जाएगा F I minus one and L minus one. Force क्या लिखा तुमने? M L T minus two. Force हो गया. Current क्या होगा? I. Length L. L तो जा रहा है शायद. L नहीं आएगा इसमें ना. तो M. L zero ना. L नहीं आएगा. T minus two. I माइनस वन ये आएगा ना दिस वन अच्छा ये साइन थीटा का डायमेंशन क्यों नहीं लिया क्या जरूरत पहले बताओ इस समय मैग्नेटिक फील्ड का साइन थीटा का इसलिए नहीं लिया बता रहे क्यों नहीं लिया जैसे साइन थीटा का क्या होगा वेट साइन थीटा एक बार बताओ अगर हम साइन थीटा लेंगे तो इट इज लेट्स से इट्स अ राइट एंगल ट्रायंगल एंड दिस इज थीटा हियर दिस इज हाइपोटेन्यूज दिस इज परपेंडिकुलर दिस इज बेस सो साइन थीटा क्या हो जाएगा दैट इज अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज तो अपोजिट भी लेंथ है और हाइपोटेन्यूज भी लेंथ है तो लेंथ लेंथ कैंसिल हो जाएगा ना विल नॉट गेट एनीथिंग लेंथ विल गेट कैंसिल तो विल गेट जीरो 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 इट इज डायमेंशनलेस ठीक है तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैविंग नो डायमेंशन साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा कोई डायमेंशन नहीं होता बेटा Trigonometric ratios having no dimension. Trigonometric ratios sine, cos, tan are dimensionless. Dimensionless.
अच्छा एंगल का कोई भी डायमेंशन नहीं होता, जस्ट ये मैंने आपको याद है प्लेन एंगल बताया था, फॉर्मूला बताया था एंगल, मैंने आपको इस तरह से फॉर्मूला बताया था, दिस इज आर्क, दिस इज आर्क, दिस इज आर्क एंड दिस इज रेडियस एंड दिस इज एंगल. तो फॉर्मूला क्या होता है, एंगल इज इक्वल टू आर्क अपॉन रेडियस, आर्क अपॉन रेडियस. तो आर्क इज अ लेंथ एंड रेडियस इज ऑल्सो लेंथ, सो एम जीरो एल जीरो टी जीरो डायमेंशन लेस, क्योंकि एंगल भी आर्क भी लेंथ होता है रेडियस भी लेंथ होता है, तो वो डायमेंशन लेस हो जाता है. इट्स अ डायमेंशन लेस हैविंग नो डायमेंशन. तो बहुत सी क्वांटिटीज का कोई डायमेंशन नहीं होता, उसमें ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, डायमेंशन लेस. जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अगर तुम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लोगे उसका डायमेंशन नहीं होता है. क्यों नहीं होता है, क्यों? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला क्या था? यस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला क्या था? स्पीड ऑफ लाइट इन वैक्यूम अपॉन स्पीड ऑफ लाइट इन मीडियम ना, यही था. यस the speed of light in vacuum, speed of light in vacuum upon speed of light in medium, speed of light in medium. So ऊपर भी स्पीड है नीचे भी स्पीड है तो दे विल कैंसल ना. अगर ऊपर भी स्पीड आ रही है नीचे भी स्पीड आ रही है तो कैंसल नहीं कर देंगे. स्पीड का वेलोसिटी, स्पीड वेलोसिटी का क्या था, एलटी माइनस वन, एलटी माइनस वन, दे विल कैंसल ना. ऊपर भी स्पीड है नीचे भी स्पीड है, टी जीरो डायमेंशनलेस. इज इट क्लियर? रिमेंबर, तो बहुत सी फिजिकल क्वांटिटीज डायमेंशनलेस होती है, इसमें कोई इश्यू नहीं है. डायमेंशनलेस तो बहुत होती है, दो तीन और डिस्कस कर लेते हैं डायमेंशनलेस वाली. रिलेटिव डेंसिटी, हैव यू हर्ड फॉर्मूला फॉर रिलेटिव डेंसिटी? Yes. क्या होता है फॉर्मूला रिलेटिव डेंसिटी का? रिलेटिव डेंसिटी, एनीवन हैव यू हर्ड? चलो ठीक है, नहीं पढ़ा होगा, मैं बता रहा हूं. रिलेटिव डेंसिटी का मतलब होता है रिलेटिव डेंसिटी, डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस अपॉन डेंसिटी ऑफ वॉटर. दो डेंसिटी का रेशियो होता है बेटा, डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस अपॉन डेंसिटी ऑफ वॉटर. ऊपर भी डेंसिटी है नीचे भी डेंसिटी है तो दे विल कैंसिल. न्यूमरेटर में भी डेंसिटी है डिनोमिनेटर में भी डेंसिटी है तो दे विल कैंसिल. इट बिकम एम जीरो एल जीरो टी जीरो डायमेंशनलेस. तो बहुत सी फिजिकल क्वांटिटी डायमेंशनलेस होती है, ऐसा कुछ नहीं. इज इट क्लियर? न्यूमरेटर में भी डेंसिटी है डिनोमिनेटर में भी डेंसिटी है, दैट्स व्हाई वो कैंसिल हो जाता है. ठीक है, अच्छा कोई इंटरेस्टिंग करते हैं, जैसे ये इंटरेस्टिंग फॉर्मूला. अच्छा एक काम करते हैं, सर ये सारे लिखने हैं ना? यस ये सब लिखने हैं ना? और क्या याद करना पड़ेगा सब? सर वो 18th वाला देखो ना, 18th वाला किधर गया? हाँ साइन थीटा था बेटा 18th वाला तो. शुरू हो गए. ओके नो, तो साइन थीटा हो गया, एंगल हो गया, रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिलेटिव डेंसिटी. ठीक है, अच्छा एक सेकंड वेट. और फ्रीक्वेंसी का क्या होगा? यस एनीबॉडी, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है? फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला फ्रीक्वेंसी किससे डिनोट करते थे? एफ से डिनोट करते थे. फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला किसी को मालूम है क्या?
उसकी यूनिट होती है लैम्डा अपॉन टाइम इन वन सेकंड या ये भी तो बोल सकते हैं फ्रीक्वेंसी इज वन अपॉन टाइम फ्रीक्वेंसी इज वन अपॉन टाइम पीरियड वो भी तो था ये फॉर्मूला मालूम है कि नहीं फ्रीक्वेंसी इज वन अपॉन टाइम पीरियड हाँ ये वाला फॉर्मूला यूज कर लेते हैं ना छोटा फॉर्मूला ये बट टाइम आ जाएगा और क्या तो वन अपॉन टी दैट इज ओनली टी माइनस वन बाकी एम जीरो एल जीरो करना कर लो ठीक है ठीक है Have you heard Planck's constant? Planck's constant suna hai? No sir. Nahi suna. Koi baat nahi. No sir. Acha angle. See angle explain kar de wait Sunandi ko. Angle beta. Angle is arc upon radius. Angle ka formula hota hai arc. Arc upon radius. Ye radius ho gaya. और ये आर्क हो गया दिस इज आर्क तो एंगल इज इक्वल टू आर्क अपॉन रेडियस ये फॉर्मूला होता है बेटा एंगल इज आर्क अपॉन रेडियस तो आर्क इज अ लेंथ रेडियस इज अ लेंथ तो लेंथ अपॉन लेंथ दे विल कैंसिल ना तो एम जीरो एल जीरो डी जीरो एंगल का फॉर्मूला होता है आर्क अपॉन रेडियस आर्क अपॉन रेडियस ओके नाउ अच्छा ठीक है आपको कुछ अलग से कुछ बताते हैं जब कांस्टेंट करते हैं जैसे वेट एक होता है प्लैंक्स कांस्टेंट अब ये मत करना पढ़ा नहीं है पढ़ा नहीं लेकिन फिर भी आपको समझना पड़ेगा प्लैंक्स कांस्टेंट ये कांस्टेंट होता है प्लैंक्स नेम ऑफ पर्सन इसको एच से डिनोट करते हैं एच अच्छा इसकी वैल्यू होती है 6.6 माइनस 34 जूल इंटू सेकेंड ये कांस्टेंट होता है ये कांस्टेंट की वैल्यू होती है 6.6 इंटू 10 रेज टू माइनस 34 जूल इंटू सेकेंड ठीक है चलो जूल इंटू सेकेंड तो जूल इंटू सेकेंड जूल मतलब एनर्जी सेकेंड मतलब टाइम तो इसका डायमेंशन निकालो फिर इसका डायमेंशन क्या आएगा फिर जूल सेकेंड Find out the dimension. ये constant होता है Planck's constant. तो dimension निकालो देखो क्या dimension आता है इसका Sir, yes. It's m l t minus two I minus one. Okay, joule into second. Joule का क्या लिया तुमने? Joule का energy ले लिया तुमने? Yes, sir. Energy का m l two t minus two. और second का t हो जाएगा. Joule second था ना? Second का t हो जाएगा भाई. Sir, it's t minus three. जूल इंटू नहीं जूल टी माइनस थ्री कैसे होगा वो तो पावर का टी माइनस थ्री था टी माइनस वन यस इट बिकम एम एल टू टी माइनस वन ठीक है अच्छा कुछ कांस्टेंट का कर रहे हैं हम लोग ठीक है ये होता है प्लैंक्स कांस्टेंट इसकी वैल्यू याद रखना प्लैंक्स कांस्टेंट ये आप लोग उसमें पढ़ेंगे क्या केमिस्ट्री में सर जब एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ाना आई थिंक अभी सर एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ाएंगे उसमें पढ़ेंगे आप ठीक है ओके एनर्जी का ले लो एनर्जी जूल है बेटा ये अच्छा मैं जूल लिख रहा हूं दिस इज जूल सेकंड तो जूल तो एनर्जी है ना एनर्जी का ले लो एनर्जी का यही तो था डायमेंशन वर्क डन का एम एल टू टी माइनस टू जूल सेकंड ठीक है अच्छा
अच्छा वेट इसका निकाले एक सेकंड। हाँ ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, कांस्टेंट का ले रहे हैं हम लोग, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट इसका यूनिट किसी को मालूम है? एनीबॉडी? न्यूटन मीटर स्क्वायर। 6.67 10 रेज टू माइनस 11 यूनिट क्या था? एनीबॉडी? न्यूटन मीटर स्क्वायर अपॉन केजी स्क्वायर। वेरी गुड, डायमेंशन निकाल के दिखाओ इसका। न्यूटन मतलब फोर्स, तो न्यूटन फोर्स लोगे, मीटर स्क्वायर मतलब लेंथ और ये मास स्क्वायर हो जाएगा। न्यूटन फोर्स हो गया बेटा, तो फोर्स का डायमेंशन लेना, मीटर स्क्वायर लेंथ का डायमेंशन लेना, स्क्वायर कर देना और मास का स्क्वायर। तो फाइंड द डायमेंशन ऑफ जी, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। सर m माइनस 1 l 3 t माइनस 2 न्यूटन का फोर्स का क्या लिया? फोर्स का लिया एम एल टी माइनस टू। मास का क्या लिया? एल टू नहीं, लेंथ का एल टू और मास का एम टू, यही आएगा ना? क्या बोला फिर से बोलो। एम एम माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू। एल थ्री टी माइनस टू, गुड, यही आएगा। हाँ ये आएगा, चेक इट, बाकी लोग चेक कर लो। Yes, sir. Now, हम लोग कॉन्स्टेंट कर रहे हैं कुछ। हाँ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट किया, ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट किया, देन 25th कुछ कॉन्स्टेंट और रह गए, जैसे हाँ एक होता है स्टीफन्स कांस्टेंट। स्टीफन, स्टीफन सब पर्सन के नाम है, कांस्टेंट ये सब बाद में आप पढ़ेंगे बेटा, एक महीने बाद, दो महीने बाद, कुछ तीन महीने बाद, ऐसे स्टीफन्स कांस्टेंट। इसको डिनोट करते हैं बाय लेटर सिग्मा, इसकी वैल्यू होती है, कांस्टेंट है सब फिजिक्स के। हाँ सिग्मा इज इक्वल टू 5.67 10 रेज टू माइनस 8 जूल पर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड। जूल पर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, दिस इज स्टीफन्स कांस्टेंट, जूल अपॉन मीटर स्क्वायर सेकेंड। फाइंड आउट डायमेंशन, मैं कुछ कांस्टेंट लिख रहा हूं, डायमेंशन फाइंड आउट करना उसका, ठीक है? गेट द डायमेंशन, स्टीफन्स कांस्टेंट और कांस्टेंट। एक मिनट, एक कांस्टेंट और लेते हैं, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। Boltzmann constant. Don't take it lightly. You have to learn all. Boltzmann constant. Case you denote करते हैं उसको. इसकी value होती है 1.38 10 raised to minus 23 joule per Kelvin. जूल अपॉन कैल्विन। सर यस सर ML0 T माइनस 3 स्टीफन्स का। हाँ सर एक मिनट, एनर्जी क्या हुआ? ML2 T माइनस 2 वेट, T माइनस 2 हो गया एनर्जी का वेट, एनर्जी इज ML2 T माइनस 2। नीचे मीटर स्क्वायर L2, सेकेंड का टी, इट बिकम एल कैंसिल हो जाएगा ना, एल जीरो आ रहा है। टी माइनस थ्री आ रहा है, यस दिस वे। सर नेक्स्ट है एम एल टू टी माइनस टू के माइनस वन। केल्विन का के लेंगे, टेम्परेचर का के लेते हैं हम लोग, जूल अपर केल्विन। ये सब कॉन्स्टेंट है फिजिक्स के बेटा। हाँ स्टीफन्स कांस्टेंट, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ओके। जूल पर केल्विन, जूल का है ना, वर्क डन का ले लो जूल। एमएल2 टी माइनस 2
अपॉन केल्विन का के रहेगा, टेम्परेचर का के रहता है बेटा, ठीक है। इसको बी लगा दो छोटा सा बोर्ड्स में, अदरवाइज कंफ्यूजन हो रहा है क्योंकि इधर भी है ना, के छोटा सा बी लगा दो नीचे। एक काम करना के नीचे, क्योंकि एक्चुअली के इधर भी आ रहा है, राइट तरफ भी के आ रहा है, लेफ्ट की तरफ भी के आ रहा है, कंफ्यूजन हो रहा है। तो बी फॉर बोल्ट्समैन, बी फॉर बोल्ट्समैन, ए बी, बी फॉर बोल्ट्समैन, बोल्ट्समैन पर्सन का नाम है, ठीक है। अच्छा और तो और क्या ले सकते हैं हम, कॉन्स्टेंट तो काफी हो गए, देन एक सेकेंड ना, let me see the other constant resistor or joint, ha ek second ruk jao, capacitance, capacitor ya capacitance, aap 12th mein padhenge, you will study in class 12th, capacitance, capacitance ka formula likh de raha hu, capacitance is equal to, फॉर्मुले से निकाल लो, फॉर्मुला मैं बता रहा हूं तुम डायमेंशन निकालोगे, चार्ज अपॉन पोटेंशियल डिफरेंस, चार्ज अपॉन पोटेंशियल, पोटेंशियल मतलब वो ओम्स लॉ वाला पोटेंशियल था ना, वो ले लेना पोटेंशियल। फॉर्मुला होता है C इज इक्वल टू क्यू क्यू अपॉन वी, चार्ज अपॉन पोटेंशियल, कैपेसिटेंस, पोटेंशियल डिफरेंस ले लो ओम्स लॉ वाला, गेट द कैपेसिटेंस, चार्ज अपॉन पोटेंशियल, इसकी यूनिट होती है वेट, बता रहे हैं कूलम पर वोल्ट, दैट इज कॉल्ड फैराड, इसकी यूनिट को बेटा फैराड बोलते हैं, ठीक है, फैराड होता है इसकी यूनिट, फैराड, ठीक है। क्या डायमेंशन आएगा, चार्ज और पोटेंशियल का डायमेंशन का रेशियो ले लो, कैपेसिटेंस का डायमेंशन मिल जाएगा तुम्हें, m माइनस वन l माइनस टू आई टी माइनस वन, चार्ज का क्या था, आई टी इट, चार्ज का था आई टी इट, यस सर, पोटेंशियल का मुझे याद नहीं आ रहा है, पोटेंशियल का क्या था, m l टू टी माइनस i माइनस वन, पोटेंशियल का मुझे याद नहीं आ रहा, पोटेंशियल का डायमेंशन क्या था, अच्छा एक सेकंड, मैं पोटेंशियल का डायमेंशन देख लूंगा, पोटेंशियल का डायमेंशन वेट, हाँ एम एल टू टी माइनस थ्री आई माइनस वन, एम एल टू टी माइनस थ्री आई माइनस वन, ठीक है, एम एल टू टी माइनस थ्री आई माइनस वन, एम एल टू टी माइनस थ्री आई माइनस वन, ये क्या आ जाएगा, m माइनस वन l माइनस टू, l माइनस टू t फोर थ्री a स्क्वायर a टू, ओके i टू, i टू सर आपने टोटल कर दिया, ठीक है ना, ये यस सर, ओके यस सर, ओके just wait, sir, yes, t minus 2 होना चाहिए था ना, कौन सा बेटा, वो अभी जो किया है कैपेसिटेंस का, कैसे t ऊपर जाएगा तो, t ऊपर है नीचे माइनस थ्री ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा ना, हाँ ओके ठीक है ना, यस, बोयन फोर्स का कुछ फॉर्मूला होता है क्या, किसका, बोयन फोर्स, बॉयल्स लॉ, हाँ pv इज इक्वल टू nr, वो आइडियल गैस इक्वेशन होता है, pv इज इक्वल टू कांस्टेंट होता है, लॉ होता है, फॉर्मूला होता है उसका,
PV is equal to constant. Pressure into volume is constant. Pressure is inversely proportional to volume. Boyle's law. तुमने उसके नाम क्या फोर्स खुद ही बोल दिया ना, तो वो फोर्स हो गया, तो फोर्स का डायमेंशन ले लो बस और क्या. ओके सर, एक लास्ट कर लेते हैं, देन आज का वेंड अप करते हैं. 28, दैट इज द इंपल्स. इंपल्स सुना है कभी किसी ने? यस सर. इंपल्स का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू टाइम. इंपल्स इज इक्वल टू फोर्स इनटू टाइम. जे से डिनोट करते हैं फोर्स इनटू टाइम. LMT minus 1. हाँ, फोर्स का क्या होगा? ML2 नहीं, MLT minus 2. और टाइम का क्या होगा? T. It become MLT minus 1. Minus 1. देखो ये प्रॉब्लम क्या है, try to understand what I am saying. फॉर्मुलेस तो बाद में पढ़ते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, उसका डायमेंशन आपको पहले पढ़ना पड़ेगा. ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. तो आपने चाहे पढ़ा हो चाहे ना पढ़ा, आप कहेंगे सर ये तो फॉर्मुले तो पढ़ा ही नहीं हमने, कॉन्स्टेंट तो सुना ही नहीं हमने, तो हम क्या करेंगे? तो आप कुछ नहीं, आपको यू हैव टू एक्सेप्ट इट. आपको पहले पढ़ना पड़ेगा. अब क्योंकि ये चैप्टर स्टार्टिंग में इसीलिए रखा गया है कि आपको थोड़ा सा एक ओवरऑल फॉर्मुलेस का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो जाए. गॉट इट? ओके, आई एम सर. यस, मैं मीटिंग एंड कर रहा हूं. इधर एनीबॉडी हैविंग डाउट? Sir, when will you be conducting the lecture on differentiation? Which one? In differentiation. Okay. अच्छा हाँ, yes, yeah. हमें differentiation के कुछ बच्चों को doubts था, तो मैं एक काम करता हूँ क्या, पहले आज आपको answer post करूँ क्या? Yes, sir. Sir, क्या? Yes, sir. Sir, can you please repeat? Actually, कुछ बच्चों को differentiation के problems में doubt था. तो मैं क्या कह रहा था, मैं आज आपको आंसर पोस्ट करता हूं पहले. आप आंसर से अपने आंसर्स को चेक करो पहले. ओके सर. सर कौन से असाइनमेंट का बोल रहे हो? मैं डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन जो भी मैंने डीपीपी पोस्ट की थी ना, मैं पूरा सबके आंसर मैथमेटिकल टूल्स का ना. या मैथमेटिकल टूल्स का मैं एक बार आंसर पोस्ट कर देता हूँ. यू कैन मैच द आंसर फर्स्ट, फिर जो आपको आंसर मैच नहीं कर रहा है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कल. ओके सर. Tomorrow we will discuss. मैं रिपीट कर रहा हूँ, आई विल पोस्ट द आंसर टूडे. मैच योर आंसर विद दैट आंसर्स. अगर मैच कर रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं मैच कर रहे हैं तो हम लोग कल मॉर्निंग में पहले स्टार्टिंग में डिस्कस कर लेंगे. ओके ओके सर. बाय बाय. बाय सर. थैंक यू सर.